तो क्या वो पेशेंट कॉन्शियसली नहीं सोता और क्या वो नॉर्मली नहीं, सोएगा और उसकी जो स्टडी है उस पे फ़र्क नहीं पड़ेगा साइकोलॉजिकली कि मैं यहाँ पे सो रहा हूँ और मेरी स्टडी की जा रही है, देखिए उससे ऐसा है, फ़र्क हर पड़ता होगा? हर हर तरीके के हमारे पास हर तरीके के इक्विपमेंट हैं। हम हॉस्पिटल में स्पेशल लैब में भी करते हैं, हम पेशेंट के घर पे भी कर सकते हैं। हुँ, करने को हम अगर कोई बाहर से आया हुआ तो होटल में भी कर सकते हुँ, हैं। हुँ, लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि हम क्या देखना चाहते हैं। जी, जब हम डीप हिस्ट्री लेते हैं तो हमें अंदेशा होता है कि ये चीज़ें पढ़नी चाहिए हुँ, हमें। हुँ, हुँ, तो अगर तो हमारे को लगता है कि उसमें न्यूरोलॉजिकल इनपुट्स हैं हुँ, हुँ, और हमें वो चाहिए, तो हम प्रेफर करेंगे कि हम उसको लैब में करें, अच्छा, क्योंकि जो है साथ वाले रूम में लाइव रिकॉर्डिंग हो रही होती है हुँ, हुँ, और वो हमारे घर पे ट्रांसमिट भी हो रही होती है। हुँ, हुँ, तो हमें ये पता है कि ये चीज़ें हो रही हैं। और कई बार होता है जैसे सिर्फ स्नोरिंग का केस है और अगर हम और कुछ नहीं सस्पेक्ट कर रहे तो कभी कभी हम घर के ऊपर थोड़े लेस चैनल्स के साथ भी कर सकते हैं। तो स्नोरिंग का क्या ट्रीटमेंट हो सकता होगा? जैसे बहुत कॉमन स्नोरिंग, है स्नोरिंग, हाँ हर जी, घर में स्नोरिंग का प्रॉब्लम है। देखिए अगर स्नोरिंग इज एसोसिएटेड विद द सिम्टम्स लाइक ड्राइनेस ऑफ माउथ, हुँ, हुँ, ड्रूलिंग ऑफ सलाइव यानी नींद में थूक निकलना, हुँ, हुँ, गले का सूखना, और रात को यूरिन के लिए उठना, हुँ, हुँ, एसिडिटी होना, हुँ, सुबह फ्रेश ना उठना, हुँ, दिन में बैठे हुए नींद आना, हुँ, हुँ, आपका जो है रीसेंट ऑनसेट आपका ब्लड प्रेशर जल्दी एज में बढ़ने लगना आपका, तो ये सारे जो सिम्टम्स होते हैं, हुँ, हुँ, याददाश्त की कमी, हुँ, हुँ, यानी याददाश्त का मतलब ये नहीं कि आप लूज़ कर रहे हो, मगर जिसे हम कहते हैं मिसिंग ऑफ द थिंग्स, अरे इसका क्या नाम था, क्या राइट, टेलीफोन नंबर था, हुँ, हुँ, किसको करने लगा था फ़ोन, तो वो जो चीज़ें शुरू हो जाती हैं तो वो भी इम्पॉर्टेंट हो जाती हैं। हुँ, हुँ, तो सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि इनको क्या क्या है, और अगर ये सारी चीज़ें बेटर होने लगती हैं विद द ट्रीटमेंट, जिसके अंदर हम स्लीप स्टडी करते हैं फॉलोड बाय, इसकी मेन ट्रीटमेंट जो है वो है एक डिवाइस जिसे ओके, हम बोलते हैं सीपैप। हाँ, सीपैप का जो फुल फॉर्म है वो है कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर सिस्टम, हुँ, हुँ, यानी एक आपको जो है हाई प्रेशर एयर नींद में दी जाती है, मास्क लगता है, आपने एक बटन दबाना है, किसी भी करवट पे सो सकते हैं, उसके अंदर सेंसर्स होते हैं, तो वो आपके सांस को नाप रही है, जैसे ही वो संकीर्ण होता है या टाइट होने लगता है वो प्रेशर रेस कर देती है, प्रेशर बढ़ा देती है, और जब कम करना होता है वापस कम भी कर देती है, तो आपकी नींद में सांस नहीं रुकती, तो खर्राटे क्या नहीं आते। ट्रीटमेंट है या फिर ये खाली एक का मतलब टेम्परेरी सॉल्यूशन है या इस पे डिपेंडेंसी तो नहीं हो जाएगी किसी पेशेंट? डिपेंडेंसी, देखिए डिपेंडेंसी का जहाँ तक ताल्लुक है, पहली चीज़ ये मानना समझना बहुत ज़रूरी है कि नीड में और डिपेंडेंसी में बहुत फ़र्क है। हुँ, हुँ, सांस हमारी ज़रूरत है, बिल्कुल, सांस हमारी आदत नहीं है। बिल्कुल, आदत पड़ती है हमें अल्कोहल की, हाँ, हाँ, आदत पड़ती है ड्रग्स की, हाँ, आदत पड़ती है कॉफ़ी की, जी, तो ये वो नहीं है, मगर सांस तो आपको चाहिए, रेगुलरली चाहिए। ये तो नहीं है कि कल ली थी सांस तो आज क्या करेंगे लेके, ये तो नहीं कर सकते। बिल्कुल, तो इसलिए जो है द थिंग इज़, सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि ये प्रॉब्लम क्या हो रही है हमें, हाँ, हाँ, एंड देन वी ट्रीट। तो उसके अंदर हमारे पास ये डिवाइस इज़ द मेन, ये गोल्ड स्टैंडर्ड है सन 1984 से लेके अभी तक। हुँ, हुँ, इसके अलावा जो है माइल्ड सर्जरीज़ हैं, जिसके अंदर आप जो है तालू और ज़बान का पिछला हिस्सा थोड़ा शेव ऑफ कर सकते हैं, कट कर सकते हैं ताकि जगह बढ़ जाए। हुँ, हुँ, डेंटल डिवाइसेस हैं जो आपकी जो है नीचे वाले जबड़े को रात को सोते समय आग लगा के खुला सोते हैं रखते तो हैं, आगे हो जाता है। पर इन सारी चीज़ें माइल्ड कंडीशंस के लिए तो बहुत अच्छी हैं, हुँ, बहुत अच्छी मतलब उसमें, क्योंकि सीपैप सब में काम करेगा, माइल्ड से लेके सीवियर तक। हुँ, हुँ, जो मोटापा वाले हैं उनके अंदर वेट लॉस के अंदर मदद थोड़ी सी मिलेगी, हुँ, हुँ, हो सकता है ज़्यादा भी मिले, हुँ, हुँ, कि अगर उनका सिर्फ उसी वजह से है तो। और अगर ज़्यादातर प्योर रीज़न अकेला ओबेसिटी नहीं होता। तो मोस्टली देखा गया कि स्नोरिंग में जो स्नोर कर रहा होता है उसको इश्यू नहीं होता है, जो उसके आस-पास के लोग होते हैं उसको देखिए इश्यू होता है। उसका इशू जो है आपका जो है न्यूसेंस इशू है आप लोगों के लिए, हाँ, पार्टनर के हाँ लिए, जी, लेकिन पेशेंट के लिए तो ये बहुत बड़ा हेल्थ इशू है। हुँ, हुँ, तो हमें तो दोनों चीज़ें देखनी है। जी,
वो एक ठीक होगी तो दूसरी तो अपने आप ही ठीक हो जाएगी। जी जी, लेकिन ये बहुत ही बड़ा कंसर्न मुझे लग रहा है आपसे बात करके कि लोग स्नोर को बस ऐसे ही इग्नोर कर देते हैं कि घोड़े बेच के सो रहा है या डीप स्लीप पे चला गया है, जी, लेकिन ये बहुत बड़ा हेल्थ कंसर्न बहुत है बड़ा हेल्थ एंड इट कैन बी कंसर्न है। रिस्पॉन्सिबल फॉर हार्ट अटैक और पैरालिसिस और मैनी अदर क्योंकि इस दौरान जितनी बारी जैसे नींद टूटती है हमारी, तो हमारा दिमागी जो एक तरीके से जो हमारा डे लाइफ है बहुत सिवियरली इफेक्ट होने लगता है। जी। ऐसे लोग ऑफिसेज में भी बैठे बैठे सोने लगते हैं एंड लोग कहते हैं कि पता नहीं मन ही नहीं है काम करने का, जबकि है नहीं, बीमारी है, जी ठीक हो सकती है। जी एंड जहाँ तक एक काफ़ी क्वेश्चन पूछते हैं कि जी ये क्योरेबल है, जी। ये ट्रीटेबल है, क्योंकि स्ट्रक्चर में चेंज नहीं कर सकता। ओके। ट्रीटेबल 100% है, क्वालिटी ऑफ लाइफ विल बी बेटर, साइड इफेक्ट कोई नहीं है। जी जी जी। तो जैसे कि आपने कई बार अपने टॉक्स में मेंशन किया है कि जो हमारे एक्सीडेंट्स होते हैं, रोड एक्सीडेंट्स होते हैं, इंडस्ट्रियल एक्सीडेंट्स होते हैं, उसके लिए नींद का डिस्टर्बेंस बहुत ज़्यादा जिम्मेदार है। इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए तकरीबन 1/3 ऑफ ऑल इवन रोड रेस के बारे में भी आपने हाँ। ऐसा कहा है। तकरीबन 1/3 ऑफ ऑल रोड साइड एंड इंडस्ट्रियल एक्सीडेंट्स आर बिकॉज ऑफ स्लीप डिप्रिवेशन, और वो किसी भी स्लीप डिसऑर्डर से हो सकता है। ये एक मेजर कारण है, जी। लेकिन और भी जो डिसऑर्डर्स हैं वो ये काम करेंगे। तो इससे जो है आपकी जब स्लीप डिप्रिवेशन होती है, इसमें दो तरीके से नुकसान है। एक तो ये कि यू आर नॉट फुल्ली अलर्ट। मान लीजिए अगर आप 4 दिन नहीं सोते हैं तो आपकी कंडीशन जो है शराबी से ज़्यादा खतरनाक है। जी। ठीक है। दूसरी चीज़ इसके अंदर ये भी आती है कि हमें ये देखना ज़रूरी होता है कि हर आदमी की ना अलग किस्म की कैटेगरी है, तो उसको जो है उस हिसाब से ही ट्रीट किया जाता है। कि जैसे कई लोग, ज़्यादातर ऐसे लोग साइकियाट्रिस्ट के पास भी जाते हैं कि भाई मुझे नींद नहीं आती है, बहुत कुछ कर रहा हूँ, तो उसमें जो है मेडिकेशन जो है बहुत ज़्यादा कई बार हो जाती है। ये नहीं कि ज़रूरत नहीं होती, कई बार बहुत ज़रूरत होती है, लेकिन डिप्रेशन में और इसके अंदर हमें ये जानना सबसे पहले ज़रूरत होती है कि पहले स्लीप डिसऑर्डर आया या पहले डिप्रेशन आया, जी कि जेनेसिस कहाँ पे है। जी। अगर वो है, और बहुत जगह ऐसा होता है कि हम लोग इकट्ठे काम करते हैं। जैसे अगर कई केस होते हैं कि जहाँ पे हमें लग रहा होता है कि वी नीड द हेल्प ऑफ अ साइकियाट्रिस्ट, वी नीड द हेल्प ऑफ एन ENT सर्जन, वी नीड द हेल्प ऑफ अ डेंटल सर्जन, वी कोलैबोरेट ऑल्सो। जी। क्योंकि हमारा गोल पेशेंट को ठीक करना है, अपनी ज़िद दिखाना नहीं कि मेरा मेथड बढ़िया है। लेकिन ये थेरेपी टोटल मिला के काफ़ी कॉस्टली पड़ जाती होगी किसी पेशेंट के लिए? देखिए आज की डेट में तो सोचने का तरीका है कि भाई स्लीप स्टडी कैन वेरी फ्रॉम 15,000 to 30,000 ओवरऑल, और जो है अगर मशीन लेनी पड़ती है तो इट कैन रेंज बिटवीन 40,000 to 80,000 जी जनरली। जी। तो अगर आप मैक्सिमम भी लगाएं तो इससे ज़्यादा के तो हम आईफोन खरीद रहे हैं।